हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड दिस इज़ योर ब्लॉगर आरिफ। सो स्वागत है आज आपका मेरे चैनल पे। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं बहुत तरह के वीडियोस बनाकर लाऊंगा आप सबके लिए, फैशन, फूड एंड etc। ये टॉपिक उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है जो नॉन वेजिटेरियंस। सो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन पकोड़ा। तो इसे देखने के लिए स्टे ट्यून्ड ऑन माय वीडियो। ओके गाइस, उम्मीद करता हूँ मेरी बनाई हुई डिश आपको बहुत पसंद आई होगी। और अगर इस डिश को आप बनाना चाहते हैं ज़रूर इस वीडियो को ध्यान से देखें एंड घर में इसे ट्राई करें। एंड फॉर मोर इन्फॉर्मेशन जाकर नीचे डिस्क्रिप्शन में देख लें। हालांकि मैं बनाता हूँ तो किसी से शेयर नहीं करता हूँ, बट आप बनाइए, खाइए एंड खिलाइए। एंड आगे मेरे बहुत तरह के वीडियोज़ आएंगे इससे रिलेटेड। सो अगर इस तरह के वीडियोज़ आप पसंद करते हैं ना, चाहते हैं कि मैं बनाऊँ, तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। टिल देन सी यू, बाय, शब्बा खैर। हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। फलाई करके उच्चिया ने गला तेरे यार दिया, उच्चिया ने गला तेरे यार दिया, उच्चिया ने गला तेरे यार।